तुम भी एक कंटेंट क्रिएटर हो और वीडियोस बनाते हो बट साउंड इफेक्ट्स नहीं मिल रहे, आ जाओ एक वेबसाइट दिखाता हूँ जिसमें साउंड इफेक्ट्स। जी तो जनाब, सबसे पहले हम अपना ब्राउज़र ओपन कर लेंगे। इसमें हम सर्च करेंगे myinstants.com। पहले हमारे पास जो वेबसाइट आएगी उसको हम ओपन कर लेंगे। बाद हमारे पास कुछ ऐसा इंटरफेस शो होगा जिसमें ये आप सब देख रहे हैं, जो आपको रंग बिरंगे बटन नज़र आ रहे हैं, ये सब साउंड इफेक्ट्स आएंगे। मतलब जितना स्क्रॉल करोगे आपको नीचे मिलते जाएंगे। والعود دندن لي والطبل طبطبني طبطب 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 बहन चोद। किस कलर की चड्डी पहने हो? इसमें आप जितना स्क्रॉल करोगे आपको ऐसे साउंड इफेक्ट्स मिलते रहेंगे। बता दो ना।